नमस्कार आप जी रहे नेशन प्लस न्यूज हूँ छु साथ हितल भगत વડોદરાના હરણી લેગ ઝોનમાં બોટ દુર્ઘટના મામલે આજ દિન સુધી શાળાના સંચાલકો તેમજ કોર્પોરેશનના અધિકારીઓ ઉપર કોઈ પણ કાર્યવાહી ન કરતા વડોદરા પેરેન્ટ્સ એસોસિએશન દ્વારા વડોદરા પોલીસ કમિશનર અને કલેક્ટરને રજૂઆત કરવામાં આવી હતી વડોદરાના હરણી લેગ ઝોનમાં બોટ દુર્ઘટનામાં માર્યા ગયેલા વિદ્યાર્થીઓ અને શિક્ષિકાઓના અપરાધીઓને સજા અપાવવા માટેના આપેલા આવેદનપત્રના દસ દિવસ વીતી ગયા છે અને વડોદરા પેરેન્ટ્સ એસોસિએશન દ્વારા પોલીસ કમિશનર અને કલેક્ટરને દસ દિવસની જે મોહલત આપી હતી તે પૂરી થઈ છે પરંતુ હજુ પણ સ્કૂલ સત્તાવાળા અને કોર્પોરેશન સામે પગલાં લેવા અને એફઆઈઆર દાખલ કરવામાં આવી નથી જેના માટે આજે મોટી સંખ્યામાં વાલીઓ એકત્રિત થઈ વડોદરા પોલીસ ભવન અને કલેક્ટર કચેરી ખાતે આવી પહોંચ્યા હતા જ્યાં વડોદરા પેરેન્ટ્સ એસોસિએશનના પ્રમુખ એડવોકેટ કિશોર પિલ્લાઈ અને તમામ વાલીઓ પોલીસ કમિશનર અને કલેક્ટરને મળી આ મામલે રજૂઆત કરવામાં આવી હતી તેમણે વહીલીતકે આ મામલે સ્કૂલ તથા જવાબદાર કોર્પોરેશનના અધિકારીઓ સામે કાર્યવાહી કરવા રજૂઆત કરી હતી તે ઉપરાંત એફઆરમાં પણ ગંભીર કલમો ઉમેરવા માંગ કરી હતી હરની બરોડા કે અંદર હરની દુર્ઘટના કે આજ 15 દિવસો ہوگયા આજતક વડોદરા પોલીસની તરફથી એસએડિકા રચના karne mein aaya phir bhi kotia projects ke jitne bhi partners hai unko upar ipc 304 308 aur 104 एक सौ चौतेहत एफ दाखिल कर दर्ज करके उनका ऊपर कार्रवाई कर रहे हैं इस कार्रवाई को हम आ, वेलकम कर रहे हैं लेकिन साथ साथ में हमें यही दुख की बात है कि कोई स्कूल मैनेजमेंट स्कूल के कोई अधिकारी या वी एम एस वडोदरा म्युनसिपल सेवा सदन की कोई ऑफिशियल के खिलाफ एफ तक दर्ज करने में नहीं आया इस सिलसिले में हमारा नैतिक जिम्मेदारी समझ के हम लोग लिख के वडोदरा पुलिस कमिश्नर को ये दिए रहे हैं जिसमें स्कूल मैनेजमेंट का नेग्लिजेंस उनका गलती उनका गुना क्रिमिनल नेग्लिजेंस बीएमएसएस का ऑफिशियल्स का क्रिमिनल नेग्लेजेंस किस तरह बनती है और उनको ऊपर गुना क्यों दाखिल करना चाहिए उनके खिलाफ़ कार्रवाई क्यों करना चाहिए और उसका आधार पुरावा के साथ में हम लोग रेज्यू कर रहे हैं जिसमें नामदार सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है डेलाउसी स्कूल पतन कोट से स्कूल के अंदर जहाँ पे चौदह जन की मौत हुई थी उसमें नामदार सुप्रीम कोर्ट ने ये कहराया कि टीचर्स के ऊपर भी क्रिमिनल केस होना चाहिए और स्कूल मैनेजमेंट के ऊपर भी क्रिमिनल केसेस होना चाहिए साथ साथ में यूनियन गवर्नमेंट इंडियन गवर्नमेंट सिग्नेटरी है यूएन कन्वेंशन के अंदर चाइल्ड राइट्स के ऊपर जहां पे अंडरटेकिंग दिया था कि हमारे बच्चों का सलामती के लिए जो भी करना जरूरी है हम करेंगे तो यू रेसोल्यूशन का भी उल्लंघन हो रहे हैं और साथ साथ में जब दिल्ली में मर्डर हुआ था एक छोटा सा लड़का का स्कूल के अंदर उसके बाद में यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने जो गाइडलाइंस बाहर निकाला था जिसमें ग्यारह तरह का वायलेशन का उल्लेख किया था उस ग्यारह वायलेशन के अंदर करीबन चार गंभीर नेग्लिजेंस का मामला जिसमें स्कूल वडोदरा के इंसिडेंट के अंदर वडोदरा के स्कूल इन्वॉल्व हैं ये भी हम लोग ने लिखित में पुलिस कमिश्नर को दिया और हम लोग मांगनी कर रहे हैं कि इनको ऊपर कार्रवाई करें और साथ साथ में वडोदरा पेरेंट्स एसोसिएशन नामदर हाई कोर्ट ने जो सुमोटो पिटिशन दाखिल किया उसमें पार्टी बन के वडोदरा पेरेंट, के पेरेंट्स गुजरात के पेरेंट्स के पक्ष रखने के लिए हम वहाँ पे हाजिर होंगे और पक्षकार बनेंगे और हमारा वहाँ पे हम लोग आगे ये भी गाइडलाइंस रखेंगे ताकि हमारा बच्चों स्कूल में सलामत रहे और प्रवास में भी सलामत रहे धन्यवाद ब्यूरो रिपोर्ट नेशन प्लस न्यूज वा समाचारों ने सतत अपडेट न्यूज यूट्यूब चैनल ने सब्सक्राइब करो आइकन दबाओ करो इंस्टाग्राम फेसबुक ट्विटर पर